हेलो गाइस, मैं हूं चंदन मौर्य और आप देख रहे हो नॉलेज फॉक। सो गाइस, बहुत दिनों से मैं कोई वीडियो शूट नहीं किया था, कोई वीडियो बनाया नहीं था। आज मैं बहुत दिनों बाद यह वीडियो बना रहा हूं क्योंकि आप थंबनेल पढ़कर समझ चुके होंगे कि इस वीडियो में होने वाला है क्या। इस वीडियो में यही कि मैं एक कीबोर्ड ऑर्डर किया था अमेजोन से, जो आज आ चुका है, उसका अनबॉक्सिंग आज मैं आपके साथ कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने अपने लैपटॉप का अनबॉक्सिंग किया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा ना तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो। ठीक है, तो क्या हुआ कि मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं बनाया था। सोच रहा था कि वीडियो कभी मौका मिले तो बना लूँ, लेकिन आज वो मौका मिल गया और आपके साथ वीडियो शेयर करने का भी मौका मिला और ये कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने का भी मुझे मौका मिल गया। इसके साथ मैं एक वीडियो के माध्यम से दोनों काम कर लूँगा। आपके साथ वीडियो शेयर भी हो जाएगा और कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग भी। सो गाइस, ज़्यादा लेट नहीं करते हुए मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूंगा और आपको इस कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा, क्योंकि यह कीबोर्ड बहुत लो प्राइस का कीबोर्ड है जो हर कोई खरीद सकता है। इसका प्राइस है बहुत कम, 330 रुपये का प्राइस है और इसमें कुछ ज़्यादा फीचर्स भी दिए हुए हैं। जैसे इस कीबोर्ड में आपको मिल जाएगा रुपये का की, जो रुपीज़ होता है ना उसका की बहुत सारे कीबोर्ड में आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन उसका की इस कीबोर्ड में आपको अवेलेबल है, मिल जाएगा। बहुत अच्छा कीबोर्ड है। आपको मैं इस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करके अभी दिखा रहा हूँ। ये देखो, मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी। ये है मेरा कीबोर्ड जो मैं अमेजोन से ऑर्डर करा था। अमेजोन से आज ही आया है, कुछ देर पहले। मैं आपको इसको अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ। अगर आपको यह कीबोर्ड अच्छा लगता है, आप इसे खरीद सकते हो, तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से खरीद लेना। और एक और बात है कि मेरा एक वेबसाइट है www.knowledgefox.in। अगर आप इस वेबसाइट को अभी तक विजिट नहीं किए हो ना तो फटाफट से विजिट कर लो भाई, क्योंकि इस पे आपको बहुत सारे ऐसे एजुकेशन वाले आर्टिकल पढ़ने को मिलेंगे जिससे आपको नॉलेज में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाएगा। तो ठीक है, इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप ऊपर जो आ रहा है मेरे सर के ऊपर www.knowledgefox.in, इस पर आप विजिट कर सकते हो। ठीक है भाई, तो मैं इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ। ठीक है, तो देखो एक कीबोर्ड है मेरा जो अमेजोन से कुछ दिन पहले आया। इसको मैं अभी फाड़ कर हटा देता हूँ यार। मैं इसके ऊपर से प्लास्टिक हटा चुका हूँ और उसके अंदर से एक बॉक्स निकला है। मैं इसको भी अनबॉक्स करता हूँ और देखता हूँ इसके अंदर से कीबोर्ड निकलता है या फिर कुछ और है इसमें, क्योंकि ऑनलाइन ऑर्डर करने पे कभी कभी क्या होता है कि कीबोर्ड की जगह कुछ ऑर्डर कर रहे हो, कुछ और आ जाता है। कभी कभी होता है, हमेशा ऐसा कुछ नहीं होता, वो कभी कभी हो जाता है मिस्टेक से। तो ठीक है, मैं इसको खोलता हूँ और मैं आपको अभी चेक करके दिखाऊंगा और इसमें क्या एक्स्ट्रा फीचर्स दिए हुए हैं इस कीबोर्ड में और कितना अच्छा है, आपके लिए अच्छा होगा या नहीं, कैसे काम करता है, अभी मैं आपको सब इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। आप वीडियो पूरा अंत तक देखिए। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, मैक्सिमम 10 से 15 मिनट का हो सकता है, तो आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। ठीक है, मैं इसके अंदर से कीबोर्ड को पहले निकाल लेता हूँ। आप देख रहे हो, मैं इसको निकालता हूँ अंदर से इसको। और मैं इसको फिलहाल साइड में रख देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हो, एक कीबोर्ड कुछ इस प्रकार से दिखता है और इसमें क्या एक्स्ट्रा की वगैरह दिए हुए हैं सब मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। आप बहुत सारे कीबोर्ड देखे होंगे, लेकिन उसमें रुपया का की नहीं होता है और इसमें आपको रुपया का की भी मिल जाता है, जो आपको मैं अभी दिखा रहा हूँ। देखो, यहाँ आपको इसमें रुपया का की भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप यहाँ देख सकते हो, ये वाला जो की है, यहाँ पे आपको रुपये का की मिल जाते हैं। और इसके ऊपर आप जब देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको ये वाला आप देख रहे हो, यहाँ ये जो यहाँ होम का बटन मिलता है, यहाँ मैसेज का बटन, SMS का बटन मिल जाता है आपको। और यहाँ जो आप देख रहे हो, यहाँ से म्यूजिक आगे और पीछे कर सकते हो, यहाँ म्यूजिक पॉज कर सकते हो, यहाँ से आप म्यूजिक को आप चेंज कर सकते हो, दूसरा म्यूजिक ला सकते हो। यहाँ से म्यूजिक आवाज़ कम कर सकते हो, यहाँ से म्यूजिक आवाज़ बढ़ा सकते हो। और यहाँ से आप देख लो म्यूट कर सकते हो यहाँ से आप, और इधर से आप अपने सीधे लैपटॉप स्क्रीन पे आ सकते हो, जो यहाँ पे बना भी हुआ है।
यहाँ पे नाइट मोड पे कर सकते हो अपने लैपटॉप स्क्रीन को, और यहाँ से इस पर क्लिक करते ही आप अपने सेटिंग में चले जाओगे। इस कीबोर्ड में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स दिए हुए हैं जो मैक्सिमम कम, आप महंगे बजट का भी कीबोर्ड कर दो उसमें शायद आपको ऐसे फीचर्स नहीं मिलेंगे। तो ठीक है, आपको तो मैं इसके फीचर्स के बारे में बता दिया, बाकी सब वैसे ही है जैसे नॉर्मल कीबोर्ड में होते हैं। इसका प्राइस मैं मात्र 330 रुपये है, 330 रुपये का कीबोर्ड है, और काफ़ी ज़्यादा फीचर्स है, काफ़ी अच्छा है। और जब आप इससे टाइप करोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप 330 रुपये के कीबोर्ड पे टाइप नहीं कर रहे हो। काफ़ी कंफर्टेबल इसके की है, उतना भी कंफर्टेबल नहीं है जितना होना चाहिए, लो प्राइस में यार, फिर भी बहुत अच्छा है। आप अगर खरीदना चाहते हो इस कीबोर्ड को तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से खरीद सकते हो। सो ज़्यादा देर नहीं करते हुए मैं आपको अब दिखा देता हूँ अपने लैपटॉप से इसे कनेक्ट करके कि अच्छा काम कर रहा है या नहीं। सो तो अब चलिए मैं इसको लैपटॉप से कनेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो मैं इसे लैपटॉप से कनेक्ट कर चुका हूँ। आप लैपटॉप स्क्रीन पर देखो, बहुत अच्छा काम कर रहा है। यहाँ मैं अभी अपने लैपटॉप का पासवर्ड इंटर करके आपको दिखा रहा हूँ अच्छा से काम करता है या नहीं। ठीक है, मैं टाइप कर लेता हूँ। तो आप देख लिए कि कीबोर्ड काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। लैपटॉप का पासवर्ड मैंने डाल दिया, खुल भी रहा है, लैपटॉप का स्क्रीन ऑन हो जाता है। तो मैं आपको और भी कुछ इसे टाइप करके स्क्रीन हो चुका है ऑन। मैं आपको कुछ टाइप करके यहाँ से दिखा देता हूँ। फिलहाल मैं इसको रिफ्रेश, जैसे देखो मैं कीबोर्ड से इसको रिफ्रेश करूँगा तो कीबोर्ड से भी ये रिफ्रेश हो रहा है। अब यहाँ देखो F5 आप दबाओगे तो आपका लैपटॉप स्क्रीन कीबोर्ड से ही रिफ्रेश हो जाएगा। इस तरह से यहाँ मैं F5 दबा रहा हूँ तो ये रिफ्रेश भी हो रहा है। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं नोटपैड ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, जैसे कि मैंने नोटपैड ओपन किया हुआ है, और मैं आपको यहाँ कुछ भी, जैसे कि मैं कीबोर्ड टाइप करके दिखाता हूँ। जैसे देखो कीबोर्ड POARD अनबॉक्सिंग UNBOXING कीबोर्ड अनबॉक्सिंग। काफ़ी ऐसे काम कर रहा है। जैसे कि आप, ये मेरा वेबसाइट है, यहाँ पे आप जा सकते हो knowledgetop.in पर। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, आप चाहो तो खरीद सकते हो। आप एक बार ध्यान रखना, 30 रुपये का है, इतना भी अच्छा नहीं है। आप चाहो तो इससे भी महंगा वाला खरीद सकते हो। अगर आपका बजट काफ़ी हाई है या फिर थोड़ा ज़्यादा है तो आप खरीद सकते हो इससे हाई लेवल का कीबोर्ड। इसमें मैं पहले ही आपको बोल चुका हूँ, ये भी काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। ठीक है, अगर आपको यह कीबोर्ड अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक करना। देख सकते हो कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी है और अच्छा भी है।